अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अफीरा मैं हूं तहसीन और आप देख रहे हैं अफीरा तहसीन रिएक्शन। प्ले फॉर नेचर हम दोनों का बहुत फेवरेट है। हमें तकरीबन तमाम सीजन्स के ऊपर हमने इस पर रिएक्शन किया हुआ है और हमें पता था ये आ चुका है, लेकिन हम इस पर वीडियो नहीं बना सके, रिएक्शन वीडियो, क्योंकि मेरी कुछ तबीयत ठीक नहीं थी, अभी भी ठीक नहीं है। लेकिन मैं प्ले फॉर नेचर को देखना चाह रहा हूँ आप लोगों के साथ, ताकि हम हमारा रिएक्शन देख सके। और हमारी जर्नी भी तकरीबन इसी से ही हाँ, स्टार्ट हुई है, बिल्कुल तुर्की की तरफ। हमें बहुत ज़्यादा पसंद किया गया था, अपने प्ले फॉर नेचर को हमने बहुत ज़्यादा, हम भी पसंद करते थे, आप लोग भी हमें बहुत ज़्यादा लिंक्स भेजते थे। तो अभी नया सीजन आया है तो फ़ौरन देखते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते, फ़ौरन इसको चलाते हैं। लेकिन चलाने से पहले जो लोग नए आए हैं, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फ़ौरन चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें। अगर आपको रिएक्शन पसंद आए तो उसको लाइक भी करें और शेयर भी करें। और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आपका वीडियो कैसा लगा। और हमें इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करें, हमारे इंस्टाग्राम का लिंक और हमारे फेसबुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चले फ़ौरन देखते हैं प्ले फॉर नेचर 12। वो लैपटॉप खोलेगा। यस वो ये यस सेम ट्री। वाओ, ओ ये तो वो है, जानम रिना राय रिना। ओह लवली, ओह लवली, ये तो हमारा फेवरेट है वैसे और भी। बहुत अच्छा वो एटमॉस्फेयर, हमेशा से हमें बहुत अच्छा लगता है नेचर में बैठ के वो प्ले करना, और वो सब कुछ अमेजिंग। ओह ये बहुत हमारा फेवरेट है। मैं अब हाँ। स्टॉप नहीं करूंगा, हम पूरा सुनेंगे इसको। हाँ, हाँ। पीछे बर्ड्स की आवाज है ना। Deniz üstü köpürür hey canım rinnanay इसके बाद क्या rinnanay है? Kayığa da binsem götürür hey canım hey Kayığa da binsem götürür hey canım hey Benim de şu cihana gelişim hey canım rinnanay rinna rinnanay कैट कैट आ गई। Bir güzelden ötürü hey canım hey वाह सो स्वीट। Bir güzelden ötürü hey canım hey ओह ओह नाइस। ये बैक वाला था। हाँ, Deniz üstü yelkenden hey canım rinnanay rinna rinnanay Ecel geldi erkenden hey canım hey Ecel geldi erkenden hey canım hey Oh, Denizin ortasında hey canım rinnanay rinna rinnanay Mum yanar ये पहले भी sofrasında आया। hey canım hey वाओ, Mum yanar sofrasında hey canım hey अज़रबैजान। अज़रबैजान। मुश। खुश।
Amandan gidişim hey hey canım rinnanay rinna rinnanay. Memleket sevdasından hey canım Nice. hey. Okay. Memleket sevdasından hey canım hey. Memleket sevdasından hey canım hey. अभी तेज वाला पार्ट शुरू होने वाला है मुझे लग रहा है मैंने क्या कहा था गिटारिस्ट वही है, वो सा ड्रमर। वाह ओह बिल्ली वाह वाओ ओह वाओ ओह वाह कितना खूबसूरत गिटार वाह Kağız bana ısmarladın nargele nargele. Kağız bana ısmarladın nargele nargele. Gümüş kemer ince bele dargele dargele oy. Dargele dargele oy. Dargele dargele. Gümüş kemer ince bele dargele dargele oy. Dargele dargele oy. Dargele dargele. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy gerdana gerdana. Gerdana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy gerdana gerdana. Oh! Wow! Sad really. Oh! Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı. Erzurum'a ısmarladım. Ben sevirem hem okuru yazını yazını oy yazını yazını oy yazını yazını. Ben sevirem hem okuru yazını yazını oy yazını yazını oy yazını yazını. Benim yarim güzellerden bir tane bir tane. Benim yarim güzellerden bir tane bir tane. İçlerinde sarı saçlı gül tane gül tane var. Gül tane gül tane var. Gül tane gül tane. İçlerinde sarı saçlı güldane güldane vay güldane güldane vay güldane güldane. वाओ Nice. Lovely. हाँ Wow. My favorite. Oh, Fantastic. wow. Fantastic. Very different and very entertainment से भरा हुआ था ये. हाँ. और सॉरी मेरा नाक बंद है इससे बोला नहीं जा रहा. But it's amazing. Nice. वाह वाह Wow. वाह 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 अमेजिंग Oh. एक दफा फिर ब्लॉकबस्टर हाँ, और ये बहुत ज्यादा हिट होने वाला है. मुझे लग रहा है, मुझे गट फीलिंग आ रही है कि ये बहुत ज्यादा हिट होगा. हाँ. और अमेजिंग, मुझे मजा आ गया. वही सब चीजें इस पे रिपीट हो रही थी, लेकिन इस दफा जो सॉन्ग सिलेक्शन है, जो इनका पहला सॉन्ग भी बहुत मशहूर है और सेकंड सॉन्ग भी बहुत मशहूर है. क्यों भैया? हाँ बिल्कुल अमेजिंग अमेजिंग अमेजिंग. मुझे तो हमेशा से पसंद है नेचर में जाके प्ले करना और वो एनर्जी और वो सारा कुछ और एनर्जी लेवल बहुत अच्छा और ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं. अमेजिंग. मैंने के सॉन्ग तो बहुत अच्छा है और हमें ये दोनों सॉन्ग्स पसंद है.
वाह। मेरी तबीयत खराब थी, मेरी तबीयत ठीक हो गई है अचानक मैं एनर्जेटिक हो गया बहुत ज़्यादा। हाँ, लेकिन बोला फिर भी नहीं जा बोला रहा। मेरे भी जा रहा, लेकिन मुझे बहुत मजा आया सीरियसली। सीरियसली बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा था, थैंक यू सो मच। हाँ। जिन जिन लोगों ने हमसे रिक्वेस्ट की, इसका ओरिजिनल लिंक डिस्क्रिप्शन में है। प्ले फॉर नेचर को जरूर लाइक करें, सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। Yes. तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपने घरों में महफूज रहिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज।